नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करेंगे 2 सितंबर 2025 मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में एक 4 साल के बच्चे की मौत हो गई, जिसकी वजह एक आम और साधारण सी कफ सिरप है। एक ऐसी दवाई जिसे हम और आप कोई भी डॉक्टर से बिना पूछे अपने बच्चों को दे देता है। लेकिन दोस्तों, ये सिर्फ एक बच्चे या किसी शहर की कहानी नहीं, ये एक ऐसी ट्रेजेडी है जिसके तार आपसे, मुझसे या देश के हर पेरेंट्स से जुड़ी हुई है। और सिर्फ देश ही नहीं, ऐसी ही एक भयानक घटना कुछ साल पहले अफ्रीका में भी हो चुकी है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे और समझेंगे कि ये कफ सिरप इतना खतरनाक कैसे बन गया, इसमें कौन से केमिकल थे और इसे कैसे बचाया जाए। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, ये आपके लिए और आपके परिवार के लिए बहुत हेल्पफुल होगी। तो चलिए शुरू से समझते हैं कि आखिर हुआ क्या। मध्य प्रदेश में इस पूरी ट्रेजेडी की शुरुआत हुई एक कफ सिरप से, जिसका नाम था कोल्ड्रिप। इस सिरप को बनाया था सिरसान फार्मास्यूटिकल नाम की कंपनी ने। जो बैच मार्केट में फेल गया था, उसका नंबर था SR13। इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट थी मई 2025 और एक्सपायरी डेट थी अप्रैल 2027। यानी दवाई बिल्कुल भी एक्सपायर नहीं थी। तो फिर गलती कहाँ हुई? जब सिरप को टेस्ट किया गया तो इसमें एक बेहद खतरनाक केमिकल पाया गया, डाइइथाइलिन ग्लाइकोल, जिसे शॉर्ट में DEG भी कहते हैं। अब आप सोचिए, ये केमिकल नॉर्मली मेडिसिन में इस्तेमाल होता ही नहीं है। यह एक ऐसा इंडस्ट्रियल केमिकल है जिसे ब्रेक फ्लूइड और गाड़ियों के रेडिएटर को ठंडा करने वाले एंटीफ्रीज में यूज होता है। और जब ये केमिकल बच्चों के शरीर में पहुंचा तो इसका परिणाम भयानक था। बच्चों को उल्टियां होने लगी, उनके शरीर में पानी की कमी होने लगी और सबसे आखिर में उनकी किडनी भी फेल होने लगी। किडनी फेलियर की वजह से रिपोर्ट के अनुसार कम से कम 14 बच्चों की मौत हो गई। ये उन पेरेंट्स के लिए एक भयानक सपना बन गया, एक ऐसा भयानक सपना जिसकी उन्होंने कल्पना भी नहीं की थी। अब सवाल उठता है कि डाइइथाइल ग्लाइकोल इतना खतरनाक क्यों है? देखिए, जब कोई बच्चा इस केमिकल वाली सिरप को पीता है तो ये केमिकल सीधा उसकी किडनी पर अटैक करता है। हमारे किडनीज का काम है खून से गंदगी और टॉक्सिन को बाहर निकालना और साफ करना, लेकिन डाइइथाइलिन ग्लाइकोल किडनीज के सेल को मार देता है। नतीजा, किडनीज फेल हो जाती है, शरीर से टॉक्सिन बाहर निकलना बंद हो जाता है और पूरे सिस्टम में जहर फैल जाता है, जिसके कारण बच्चों में तेजी से हालात बिगड़े और 14 मौतें हो गई। एक्सपर्ट्स का कहना है इसका कुछ ml भी एक बच्चे के लिए जानलेवा साबित हो सकता है। यानी मैन्युफैक्चरिंग में थोड़ी सी लापरवाही भी एक भयानक ट्रेजेडी का कारण बन सकती है। और जैसे मैंने वीडियो के शुरू में बताया था, ये भयानक कहानी सिर्फ मध्य प्रदेश तक सीमित रही। अगर हम वक्त में थोड़ा पीछे जाएं, साल 2022 में, तो ऐसी ही एक सेम ट्रेजेडी अफ्रीका के गाम्बिया देश में देखी गई। वहां लगभग 66 बच्चों की मौत हो गई थी। सिम्टम्स बिल्कुल वही थे, किडनी फेलियर, और वजह भी वही थी। कफ सिरप में पाया गया एक जहरीला केमिकल डाइइथाइलिन ग्लाइकोल और एथाइलिन ग्लाइकोल। उस वक्त WHO ने इस पर ग्लोबल अलर्ट जारी किया था और 4 इंडियन कंपनीज द्वारा बनाए गए कफ सिरप को इसका जिम्मेदार ठहराया गया था। ये मैन्युफैक्चरिंग गलतियां एक लोकल प्रॉब्लम नहीं, ये ग्लोबल कंसर्न बन चुका है, जिसके कारण हमारे देश की रेपुटेशन पर बार बार सवाल उठते जा रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर ऐसा बार बार होता क्यों है? हमारा सिस्टम फेल कहाँ हो रहा है? पहला, मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज की तरफ से क्वालिटी कंट्रोल में लापरवाही। कई बार पैसा बचाने के लिए कंपनीज फार्मा ग्रेड ग्लिसरीन की जगह सस्ते इंडस्ट्रियल ग्रेड सॉल्वेंट जैसे DEG का इस्तेमाल करती है, बिना उसकी एज टेस्टिंग किए। और दूसरा, और शायद सबसे इम्पोर्टेंट कारण भी, हमारी रेगुलेटरी एजेंसीज का मॉनिटरिंग लैब्स, ड्रग रेगुलेटर्स का काम है कि ये इंश्योर किया जाए कि जो मार्केट में दवाइयां बिक रही हैं, क्या वो सच में सही है या उसमें कुछ खराबी है। और तीसरा कारण है जानकारी की कमी। डॉक्टर और पेरेंट्स तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंचती ही नहीं कि मार्केट में ऐसी कौन सी जहरीली दवाई बिक रही है, और इन्हीं कारणों से ऐसी कफ सिरप बनती है जिसके कारण कई मौतें होती हैं। तो एज अ पेरेंट आप ऐसा क्या कर सकते हैं कि आप अपने बच्चों को बचा सके? ये कुछ सेफ्टी टिप्स आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी। नंबर 1, कोई भी दवाई खरीदने से पहले हमेशा उसकी बैच नंबर और एक्सपायरी डेट जरूर चेक करें। नंबर 2, दवाइयां हमेशा एक ट्रस्टेड जानी मानी फार्मेसी से ही खरीदें, खुले या अनजान होलसेलर से दवाई ना लें। नंबर 3, सेल्फ मेडिकेशन से बचें, बच्चों के मामले में एक क्वालिफाइड डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही दवाई लें। नंबर 4, अगर दवाई देने के बाद भी आपके बच्चे में उल्टी, ज्यादातर सुस्ती या पेट दर्द जैसा अजीब सिम्टम दिखे तो उसे बिल्कुल भी नजरअंदाज ना करें, तुरंत हॉस्पिटल ले जाएं। नंबर 5, अगर आपको किसी दवाई पर शक होता है तो उसकी जानकारी अपने लोकल ड्रग इंस्पेक्टर या हेल्थ अथॉरिटीज को जरूर दें। अपने बच्चों को सेफ रखना और मेडिसिन सेफली देना
और खुद भी सेफ रहना हमारा फर्ज बनता है। और ऐसी हमारी जिम्मेदारी भी बनती है कि ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया जाए। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेशन और अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू।